किसान के पास एक कबूतर होती है। किसान अमरूद बेचकर अपना गुजारा करता है। एक दिन किसान और कबूतर को एक बड़ा अमरूद मिलता है। किसान देखकर चौंक जाता है। फिर किसान बड़े अमरूद को लेकर आ रहा होता है। तभी एक बड़ा कौवा किसान से अमरूद को छीन ले जाता है। कौवा अमरूद लेकर जा रहा होता है। तभी कबूतर कौवे के सामने आ जाती है और कौवे से फाइट करती है और कौवे को हरा देती है। फिर बड़ा अमरूद लेकर आती है और किसान को दे देती है। लेकिन किसान रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।